घूर क्यों रहा है? सुपरमैन। बच्चों गेम हम कल खेलेंगे, अभी मुझे अर्जेंट जाना पड़ेगा। क्या हुआ बंकू? सुपरमैन, ये नकली स्पाइडरमैन ने मुझे मारा। क्यों रे नकली स्पाइडरमैन, तूने मेरे दोस्त बंकू को मारा? हाँ मारा, क्या कर लेगा? अबे नकली स्पाइडरमैन, तुझे पता नहीं है मेरे पास सुपर पावर है। ऐसे ही फनी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें भाई। तब तक हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।